जब दो चीज़ें आपस में टकराती हैं तब इनके वाइब्रेशन से ध्वनि ऊर्जा उत्पन्न होती है, यानी कि साउंड उत्पन्न होता है, और इसे हमारे ग्रंथों में आहत ध्वनि कहा जाता है। लेकिन इसके बियॉन्ड हमारे ग्रंथों में एक और ध्वनि है जिसे अनाहत नाद कहा जाता है, जो कि ओम है, जो किसी भी दो पदार्थों के टकराने से नहीं बनता, बल्कि वो इस सृष्टि में, इस ब्रह्मांड में पहले से ही मौजूद है। चाहे वो इस प्रकृति की आवाज हो या इस पूरे ब्रह्मांड की आवाज, ओम हर जगह मौजूद है। जितनी बार भी हम ओम का उच्चारण करते हैं उतनी बार ये हमारे पेट से, हमारे नाभि से उठता है, हमारे हृदय में स्थित होता है और हमारे मस्तिष्क को वाइब्रेट करके पूरी तरीके से शांत कर देता है।